गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई एम मिसेस संजीता एक्का विथ लेक्चर 18 एंड इन दिस सेशन वी विल बेसिकली सी द रिलीजियस पॉलिसी ऑफ अकबर फॉर विच ही वॉज क्वाइट पॉपुलर। आज हम इस 18वें सेशन में हम अकबर की धार्मिक नीति के बारे में चर्चा करेंगे। अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई और वे चाहते थे कि जितने भी उसके अनुयायी हैं सभी को समान रूप से न्याय मिलना चाहिए। वे चाहते थे कि भारत में जितने भी विभिन्न जाति हैं, विभिन्न धर्मों के लोग हैं, सभी को वो एक साथ एकत्र रूप से एक छत्र में के अधीन रखना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे कदम उठाए, जिसमें सभी अपने जो प्रजावासी हैं उनको समान रूप से सभी को अधिकार दिए, चाहे वो किसी भी धर्म या जाति के हों। और इसी क्रम में उन्होंने जो गैर मुसलमान हैं उस पर भी बहुत सारे कर लगे हुए थे, ये सब कर को उन्होंने दूर किया, समाप्त कर दिया। विशेषकर वे कर जो उनके तीर्थ स्थल जाने पर लगे हुए थे या फिर जब वे अपने धार्मिक स्थल यानी प्रयाग या बनारस जाते थे, इस पर गैर मुसलमानों को कुछ कर अदा करनी पड़ती थी, देना पड़ता था, और ये सारी चीज़ें ये जो कर ये समाप्त किए गए। और इस प्रकार अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता का परिचय दिया। ये फिर सभी राजदरबारी जो हैं इनको समान रूप से सबसे समान रूप से व्यवहार करते थे और जो भी पद प्रदान किए थे ये धर्म के आधार पर नहीं बल्कि पूरी तरह से योग्यता के आधार पर था। और इसका एक बहुत बड़ा हम उदाहरण देखते हैं कि जो अकबर हैं उसने किस प्रकार धार्मिक सहिष्णुता का अनुसरण किया। उन्होंने उनकी तो वैसे बहुत सारी पत्नियाँ थी लेकिन उन्होंने राजपूत राजकुमारी से विवाह किया, यानी हरक्का बाई जोधा भाई से विवाह किया था और उनको वे पूरे रूप से स्वतंत्र रूप से अपना अपने विचारों को या फिर अपने धर्म का अनुसरण करने का छूट देते थे और पूरा मन से अपने त्योहारों को भी मनाते थे और वे बहुत सारे भूमि अनुदान के रूप में देते थे और वही लोगों को देते थे जो योग्य हों, गुणी हों। वे उन लोगों को इस आधार पर भूमि का अनुदान नहीं देते थे कि वो किस इस्लाम धर्म से हैं या हिंदू धर्म से हैं, बल्कि ये पूरी तरह से योग्यता के आधार पर था। सो वी सी अबाउट द रिलीजियस पॉलिसी ऑफ अकबर। अकबर वॉज followed the policy of religious tolerance and also believed in administering equal justice to the followers of all religions, and hence in this way he wanted to unite all the diverse races of India into one nation. He took a number of measures in which he laid the foundation of an empire and which was based on equal rights to all the citizens, which was irrespective of their religious beliefs. He abolished the jizya, the tax which the non-Muslims were required to pay, and the pilgrim tax on bathing at holy places such as Prayag and Banaras. He treated all his subjects equally. He also gave them high posts, and high posts were only given to the person who was meritorious without any distinction of caste, creed or religion. Means the post was given according to his merit or quality and not on the backgrounds of religious backgrounds. And the biggest example of his religious tolerance policy was that he married a Rajput princess known as Harakka Bai or Jodha Bai, and he fully gave them freedom to practice their own faith. He did not force them to follow Islam, and hence they were allowed to follow or celebrate all the Hindu festivals, and he took part in all these festivals and rituals. He also gave land grants to persons of merit irrespective of their religious beliefs. So land grants were only also given according to the quality and merit of person and not on the basis of their religion. As we've already discussed all the things, now we'll also see about the major policies which were adopted by Akbar. So firstly, in the context of religious tolerance, the war prisoners means that the places which were conquered by Akbar, these places and the people who were taken as prisoners, war prisoners, they were now no longer made slaves,
Thus, Akbar set an example of being tolerant, and all, as already discussed, one of the major steps taken was the abolition of jizya tax on Hindus and the pilgrimage tax, which was previously taken. He constructed the Ibadat Khana, known as House of Worship. It was a meeting place or a meeting house built in 1575 by the Mughal Emperor Akbar. In this place, this was built in Fatehpur Sikri in order to gather spiritual leaders of different religious grounds so as to conduct a discussion on the teachings of the respective religious leaders. Akbar was influenced by many religions, all the religions, which included the Hindu religion, Parsi, Jain, Sikh, and also Christianity. So, we see that Akbar was not only confined in following the Islam religion, but he also followed and believed in practicing the rituals of other religions also. Akbar adopted the system of Sulh-e-Kul, that is, the universal peace. In this way, he allowed everyone to maintain peace and to follow their own religion. And in order to combine the Hindu and Muslims and bring them under one umbrella and unite the nation. This Deen-e-Ilahi, the Deen-e-Ilahi was a new system of religious policies which was established by Akbar, but which was established in 1582, but this was not followed by everyone, and it is believed that Bidar was the only one who was the follower of this religion. So we see that Akbar is referred as Akbar the Great because he not only was religious tolerant but also paid equal respect and practiced the other rituals of other religions also. तो हम देखते हैं कि अकबर के मुख्य नीतियाँ क्या थीं. सबसे पहले उन्होंने जो युद्ध बंदी जो थी उनको दास माना बंद कर दिया. जब अकबर बहुत सारे क्षेत्रों पर अधिकार कर लेते थे अपने विजय अभियान में, बहुत सारे क्षेत्रों पर अधिकार करके वहाँ के युद्धबंदियों को लाते थे, तो पहले की अपेक्षा अब उन्हें दास नहीं बनाते थे. दूसरा था, जैसे पहले डिस्कस कर लिया गया है, जजिया कर, और जो कि तीर्थ यात्रा कर जो गैर मुसलमानों पर यानी कि हिंदुओं पर लगाए गए थे, इन सारी चीज़ों को समाप्त कर दिया गया. और इस प्रकार धार्मिक सहिष्णुता का अकबर ने परिचय दिया. अकबर ने इबादत खाना का निर्माण कराया, और ये इबादत खाना में विचार विमर्श किया जाता था, वाद विवाद होता था, विभिन्न धर्मों के जो आध्यात्मिक गुरु थे वे एकत्र होते थे और विचार विमर्श करते थे, चर्चा करते थे. लेकिन अगर कोई बहस होती थी तो उस पर अंतिम निर्णय अकबर का ही होता था. अकबर जो थे बहुत सारे धर्मों से प्रभावित थे. ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ इस्लाम धर्म का ही अनुसरण करते थे, बल्कि वे बहुत सारे धर्मों को मानते थे. और इस प्रकार वे हिंदू धर्म, पारसी धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म आदि का भी अनुसरण करते थे. और हर धर्म में जो भी अच्छी बातें थीं, जो नैतिक सिद्धांत थे, वे सारी चीज़ों को संग्रहित करते थे. इसी क्रम में अकबर ने दीन ए इलाही नामक एक स्वयं एक धर्म को चलाया. इस धर्म में सारे धर्मों के जो भी नैतिक सिद्धांत हैं, अच्छी बातें हैं, उन्हीं को संग्रहित किया गया. लेकिन ऐसा माना गया है कि बहुत सारे जो लोग हैं इसके अनुयायी नहीं बने, और माना जाता है कि बीरबल ही एकमात्र अनुयायी इसके बने रहे. अकबर ने सुलह ए कुल की नीति अपनाई. इसके अनुसार सभी लोगों को अपने धर्म को मानने का और उसको अनुसरण करने का स्वतंत्रता दिया गया, छूट दी गई. और अकबर ने ये पाया कि सभी धर्म अच्छे तो हैं लेकिन कोई भी धर्म संपूर्ण नहीं है.
और सुलह नीति के कुल को उन्होंने अपनाया ताकि सभी जो धर्म है वो आपस में शांति रखने का सिद्धांत कहा गया है, सभी धर्म आपस में शांति रखें और कोई भी किसी दूसरे धर्म को बुराई ना करे, ना हस्तक्षेप नहीं करे। इस प्रकार सुलह नीति को अपनाते हुए अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता का परिचय दिया और इस प्रकार अपने इन्हीं नीतियों के कारण वे महान कहलाए गए। सो आई थिंक इट्स क्लियर, दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।